गाइस, अभी तक हम लोग फ्लाइट से ही दुबई जाया करते हैं, लेकिन अब ट्रेन से भी दुबई जा सकेंगे। दुबई एक ऐसा रेल नेटवर्क बना रहा है जो अंडर वाटर रेल नेटवर्क होगा, जो दुबई से मुंबई तक बीच समुद्र में चलाई जाएगी और इस बुलेट ट्रेन में सिर्फ 2 घंटे में ही दुबई पहुंच सकेंगे। इसके लिए दुबई से मुंबई तक 2000 किलोमीटर अंडर वाटर टनल बना रहा है। इस ट्रेन को चलाने का मकसद है बिजनेस को बढ़ाना। टनल में 2 और पाइप लगेगा, जिससे कि एक पाइप से पानी इंडिया से दुबई जाएगा और एक पाइप से दुबई से कच्चा तेल भारत आएगा। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।